हेलो एसएससी एस्पिरेंट्स। और कैसे हैं आप सभी। तो देखिए, आज संडे है तो आज मैंने सोचा टाइपिंग कर लिया जाए। ये मेरा सेटअप है कुछ टाइपिंग का। ये कीबोर्ड है और ये स्टैंड है। इसके ऊपर फ़ोन है। लैपटॉप नहीं है मेरे पास, इसलिए मैं फ़ोन से ही टाइपिंग करता हूँ, क्योंकि एसएससी में 28 पर मिनट की टाइपिंग की स्पीड मांगी जाती है। तो देखते हैं कितनी स्पीड आती है मेरी। 1 मिनट का टाइम लगाया मैंने। देखो 1 मिनट का टाइम है। अब देखते हैं कितनी स्पीड आती है। ठीक है, नहीं मैं आपको दिखाऊंगा। मैं इसकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग चालू कर देता हूँ। ये इस वाले फ़ोन की मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग चालू कर देता हूँ। उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा कितनी मेरी स्पीड आई है। देखिए भी स्क्रीन रिकॉर्डिंग चालू हो चुकी है। अब देखना मेरी स्पीड कितनी आती है। आज मैं बहुत दिनों बाद कर रहा हूँ। तो देखिए 42 की स्पीड आई है मेरी। 35 वर्ड टाइप किए हुए हैं टोटल। और 100% एक्यूरेसी है। बैक स्पेस का 2 बार 2 टाइम यूज़ किया गया है। सही है यार। अभी तो मेरी, लेकिन इसे 50 क्रॉस करना है मुझे। टाइपिंग करते हैं, मैंने पहले की थी, थोड़ी टाइपिंग की थी मैंने। लेकिन अब मैं टाइपिंग करने बैठा हूँ कम से कम 6 मंथ। आफ्टर 6 मंथ बाद मैं टाइपिंग करने बैठा हूँ मैं। 6 महीने से पहले मैं पहले टाइपिंग की थी मैंने। उसमें मेरी टाइपिंग स्पीड वही आती थी 40, 35, 48 तक भी पहुंची थी। वो कभी कभार पहुंची थी। मैं लगातार जब प्रैक्टिस कर रहा था टाइपिंग की, जब पहुंची थी। लेकिन अच्छी है टाइपिंग, और क्या। सही है फिर। देखिए अब मैं 10 मिनट का टाइमर लगाया है मैंने। उसके बाद स्पीड देखते हैं कितनी होती है। मैं साथ साथ तो नहीं दिखा सकता क्योंकि बहुत बड़ी वीडियो हो जाएगी। इसलिए मैं इसके बाद, अब मैं जैसे ही कंप्लीट होता है 10 मिनट, उसके बाद मैं आपको रिजल्ट दिखाता हूँ फिर। क्या आती है स्पीड, क्या एक्यूरेसी आती है। 1 मिनट का तो हमने देखा था, उसमें 42 की आई थी। पर 10 मिनट वाले में थोड़ी कम आएगी, क्योंकि 1 मिनट का था, वो 10 मिनट का। इसमें 35 भी आ जाए बहुत बड़ी बात है मेरे लिए। ठीक है फिर, देखते हैं अभी कितनी आती है फिर। देखिए टाइम बचा 45 सेकेंड।38.32 की स्पीड आई है। 4 वर्ड गलत गए हैं। 310 जो शब्द हैं, वर्ड, वो मेरे राइट हुए हैं। टोटल जो हैं 314 सही। ग्रोस स्पीड जो 38 की है। एरर जो 0.40 है। 98 की एक्यूरेसी है। 10 मिनट का टाइम था। ये मेरी स्पीड है। मेरा 6 महीने में यार मैं टाइपिंग कर रहा हूँ, मेरा हाथ में उंगलियों में इतना दर्द हो रहा था टाइपिंग करते पे। इस वजह से मेरी थोड़ी स्पीड थोड़ी कम हो गई है। वरना जब मैं टाइपिंग की स्पीड टाइपिंग करता था, जब मेरी 45 से नीचे नहीं जाती थी। क्योंकि मैंने पहले एग्ज़ाम दिया था CISF SCM और CRPF SCM का। पहले मैंने एग्ज़ाम दिया, टाइपिंग दिए थे मैंने। तो उसमें मैंने टाइपिंग की हुई है।
कभी सोचे कि फिर ऐसा नहीं हुई टाइपिंग में, ऐसे मैंने टाइपिंग की हुई है। जैसी मेरी टाइपिंग आ रही है इतनी इतनी टाइपिंग आपकी भी आ जाएगी। मैं कुछ टिप्स बताऊंगा, अगले संडे बताऊंगा, या फिर जब टाइम मिलेगा ना मैं आपको बताऊंगा कैसा करनी है आपको इम्प्रूव टाइपिंग की स्पीड। तो बस यही था हमारी टाइपिंग के बारे में। और आज मॉक लगाना है मुझे, तो सीजीएल का मॉक शाम तक आएगा या फिर कल सुबह तक आएगा उसके वीडियो मॉक का क्या क्या मेरा स्कोर रहने वाला है, ठीक है नहीं।